पृथ्वी की परत के भीतर की हलचल का अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है? भूविज्ञान। सुनामी नाम किसे दिया गया है? समुद्र के नीचे की तरंगें। भूकंप के परिणाम को मापने के लिए किस साधन का प्रयोग किया जाता है? सिस्मोग्राफ। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन सा है? कोटोपैक्सी पर्वत। भूमध्यवर्ती क्षेत्रों में गहरी वाष्पन के कारण होने वाली वर्षा को क्या कहते हैं? संवहनीय वर्षा।